हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप लोग के लिए लेकर आया हूँ कपिल नाम का बेहतरीन रिंगटोन। अगर रिंगटोन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कीजिए। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। हेलो मिस्टर कपिल जी, आपका जान का कॉल आया है। मिस्टर कपिल जी, अपना फ़ोन उठाइए, जल्दी से बात कीजिए। मिस्टर कपिल, आपका जान का कॉल आया है। मिस्टर कपिल जी, अपना जल्दी से जल्दी फ़ोन उठाइए और अपना जान से बात कर लीजिए। मिस्टर कपिल जी, प्लीज़ वेक अप द कॉल। मिस्टर कपिल जी, आपसे ज़रूरी बात करना है। मिस्टर कपिल जी, अपना फ़ोन उठाइए, उससे बात कीजिए। कपिल जी, प्लीज़ वेक अप द कॉल। कपिल जी, हेलो मिस्टर कपिल भाई, आपका जान का कॉल आया है। कपिल भाई, अपना फ़ोन उठाकर अपना जान से बात कर लो। कपिल भाई, प्लीज़ वेक अप द कॉल। कपिल भाई, हेलो मिस्टर कपिल, प्लीज़ वेक अप द कॉल। आपसे ज़रूरी बात करना चाहता है मिस्टर कपिल जी, अपना फ़ोन उठाओ, तुरंत बात कीजिए। मिस्टर कपिल जी, अपना ज़रा सा टाइम निकाल कर बात कर लीजिए। कपिल जी, हेलो मिस्टर कपिल जी, आपका जान का कॉल आया है। मिस्टर कपिल जी, अपना ज़रा सा टाइम निकाल कर बात कर